इसका मुंह किधर है कुछ पता ही नहीं लग रहा है, इतनी गहरी नींद में सोई हुई, कोई चिंता नहीं है। हाथ मत लगाना इसको, जगाना नहीं इसको। पहली बात ये पता ही नहीं लग रहा कि ये चिड़िया है। चिड़िया तो वो घूम नहीं पा रही जो इधर अरे नहीं नहीं, ये उड़ती है भाई, दिन में उड़ती है ये रात के टाइम में ही है, अभी सो रही है ये, गहरी नींद में है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, इतनी नीची है यार, इसको जानवर भी कोई खाता ही नहीं है।